तो आज के ब्लॉग में आप देख सकते हैं बारिश के चलते 3-4 दिन से लगातार बारिश हो रही है। देखिए अब दिखाएंगे आपको नदी चले जाएंगे। देखिए नदी का सीन है, पूरा बारिश के चलते पूरा बाढ़ आ गया है, सब फसल बर्बाद हो गए हैं। देखिए साइड में जो दिख रहा है सब मकई का घास था, देख सकते हैं पूरा नदी भर गया है एकदम। बारिश होने के चलते पूरा बाढ़ आ गया है। ये जो दिख रहा है पूरा एकदम पूरा फसल लगाया हुआ था, पूरा डूब गया है। 3-4 दिन अगर बारिश इसी तरह भरा रहा तो पूरा बर्बाद हो जाएगा फसल। इसे मेरा दोस्त है, देख लीजिए। देखिए पूरा डूबा हुआ है, मड़ई लगाया हुआ है, नौका है, नौका को ऊपर लाया गया नदी से। ये हमारे गांव जाने का रास्ता है। जो सीधा जाएगा वो पूरा हमारे गांव में निकल जाएगा। तो आज के ब्लॉग में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। धन्यवाद, थैंक यू वीडियो को देखने के लिए। थैंक यू।